सूखी खांसी और अस्थमा की समस्या है और साथ ही साथ आपके थ्रोट में ऐसा लगता है कि सूजन हो गया है, फेरेंजाइटिस की कंप्लेन है और आपको थोड़ी सी भी गाना गाते हैं तो गले में खराश आ जाता है, या आप कुछ बातें करते हैं तो गले में खराश आ जाता है। सूखी खांसी के साथ गले में सूजन है और निगलने में दिक्कत होती है। अगर कुछ खाना खाते हैं तो डिस्फेजिया की कंप्लेन आती है, यानी कि पेन होते हैं खाना निगलते वक्त। अगर ऐसी कंप्लेन है तो वाइथिया बहुत ही इफ़ेक्टिव सॉल्यूशन है। आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में इस मेडिसिन को ले सकते हैं।